प्रिय दर्शकों, जाड़े का मौसम आ रहा है। इस मौसम में 2 साल से नीचे के बच्चों में खास तौर पे सर्दी, जुकाम, बुखार, निमोनिया आदि जैसी बीमारियां होती रहती हैं। ऐसे बच्चों में कोल्ड डायरिया भी बहुत ही कॉमन होती है। आज इस वीडियो में मैं 4 दवाओं का एक ऐसा कॉम्बिनेशन बताने जा रहा हूं जिसका प्रयोग आप 2 तरह से कर सकते हैं। पहला, उस बच्चे को सर्दी, जुकाम, बुखार और निमोनिया से बचाने के लिए, तथा दूसरा, यदि उस बच्चे को सर्दी, जुकाम, निमोनिया हो गई है तो उसको ठीक करने के लिए। अंतर बस दवा के देने के तरीके में होगा। सर्दी, जुकाम, बुखार और निमोनिया से बचाव के लिए मैं इसमें 4 दवाओं को बताने जा रहा हूं। पहली दवा एम्ब्रोसिया। एम्ब्रोसिया जो है हे फीवर की बहुत ही अच्छी दवा है। यह एलर्जी की भी एक बहुत ही अच्छी दवा है। इसमें म्यूकस मेम्ब्रेन से बहुत ही ज्यादा डिस्चार्ज होते रहते हैं। कहने का तात्पर्य कि बच्चे के आंख से और नाक से बहुत ही ज्यादा पानी आया करता है तथा उसे छींकें आया करती हैं। इस दवा की हम 30 पोटेंसी प्रयोग करेंगे। दूसरी दवा एंटिमटाड 30। एंटिमटाड के बच्चे में खांसी जो होती है वो घड़घड़ाहट के साथ होती है। जब आप उसको स्टेथोस्कोप से देखेंगे तो पूरा फेफड़ा उसका बलगम से भरा हुआ होता है, लेकिन बच्चा उस कफ को निकालने में असमर्थ होता है। एंटिमटाड के बच्चा खांसते खांसते लस्त हो जाता है तथा वो सुस्त पड़ा रहता है। उसके माथे पे ठंडा पसीना आया करता है। इस तरह के सिम्टम में हम एंटिमटाड का प्रयोग करते हैं। एंटिमटाड निमोनिया की भी एक बहुत अच्छी दवा है। बच्चे में जब निमोनिया का अटैक हो जाता है तो उस समय उसका सांस बहुत तेजी से चलने लगता है तथा साथ ही साथ सांस लेते समय उस बच्चे का पेट फूलता और पचकता भी है। उस बच्चे की नाक सांस लेते समय फैलती और चिपकती रहती है। इस तरह के सिम्टम हैं तो एंटिमटाड बहुत ही अच्छी दवा है। तीसरी दवा सनेगा 30। यह उन बच्चों में प्रयोग किया जाता है जिनमें लूज रैटलिंग कफ तो होता ही होता है और वो बच्चा बहुत ही ज्यादा खांसता है, लेकिन उसकी खांसी छींक आने के बाद बंद हो जाती है। कहने का तात्पर्य यह कि यदि वो 10-12 बार खांसता है तो एक बार वो छींकता भी है। ऐसे बच्चे में जो बलगम निकलता है वो बहुत ही क्लियर होता है, वाटरी कलर का होता है, लेकिन चिपचिपा होता है। ऐसे बच्चों की खांसी शाम को बढ़ जाया करती है। इसी प्रकार से यदि खांसते खांसते उल्टी हो जा रही है और उस उल्टी में क्लियर म्यूकस निकलता हो, लेकिन वो म्यूकस इतना स्टिकी हो कि वह मुंह से निकलते समय एकदम तार सा बन जाए, तो ऐसे केस में हम कोकस कैक्टाई नाम की दवा का प्रयोग करते हैं। इस दवा की भी 30 पोटेंसी हम लेते हैं। अब हम आगे बता रहे हैं कि इसका प्रयोग कैसे करना चाहिए। सबसे पहले आप मेडिकल स्टोर पे जाएं और इन दवाओं के 30 पोटेंसी को आप एक एक ड्रम की मात्रा में, 1 ड्रम का तात्पर्य होता है ये छोटी सी शीशी, इसमें लगभग 5 ml दवा आती है। इस प्रकार की शीशी में आप 4 दवाओं को खरीद करके लाएं। साथ ही साथ आप एक 30 ml की शीशी, जिसे हम 1 ounce कहते हैं, उसको भी लेकर के आए। इन चारों दवाओं को इस बड़ी शीशी में मिला लें और मिला करके रख लें। इस दवा को आप सप्ताह में 2 दिन मात्र 2-2 बूंद दवा दें। अब दवा देने के तरीके की बात है। यदि बच्चा कुछ खा पी रहा है तो उसको थोड़े से पानी में 2 बूंद दवा मिला करके पीने के लिए दे दें। लेकिन यदि बच्चा छोटा है और वो पानी नहीं पी सकता तो उसे माँ के दूध में 2 बूंद दवा मिला करके देनी चाहिए। ये जो सप्ताह में 2 दिन दवा देने की बात है वो इसलिए है कि उस बच्चे को आगे चल करके सर्दी, जुकाम, बुखार, निमोनिया आदि न हो। लेकिन मान लीजिए कि यदि किसी बच्चे को सर्दी, जुकाम, निमोनिया हो गई है तो उस कंडीशन में आप इस दवा को 2-2 घंटे के अंतराल पर तब तक दीजिए जब तक कि उसे आराम नहीं मिल जाता। जाड़े के दिनों में बच्चों को
ठंड से बचाने के लिए कुछ घरेलू उपाय भी आपको करना चाहिए। सबसे पहले इस उपाय के लिए आप 100 ग्राम सरसों का तेल ले लें, उसमें 5-6 कलियां लहसुन के डाल लें तथा आधा चम्मच अजवाइन को डाल दें और उसको आप स्टोव पे गर्म करके लगभग जला दें। उसके उपरांत उसे छान करके एक शीशी में आप रख लें। उस तेल को कम से कम बच्चे के हथेली पर तथा पांव के तलवे पर लगाते रहें, जिससे आपके बच्चे को ठंड कम लगेगी। तेल लगाने से पहले तेल को थोड़ा सा गुनगुना कर लें। उसके बाद ही बच्चे के तलवे और हाथ के पंजों पे उस तेल को लगाएं। तलवों में तेल लगाने के बाद तुरंत मोजा वगैरह पहना दें। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि कुछ बच्चों को सरसों के तेल से एलर्जी होती है, वैसे बच्चों में ये तेल न लगाएं। सबसे पहले तेल बनाने के बाद थोड़े से स्किन पे लगा करके पहले इसको चेक कर लें कि इस तेल को लगाने के बाद दाने वगैरह तो नहीं हो रहे हैं। यदि ये तेल नहीं सूट करता है तो उस बच्चे को आप जायफल लेकर के उसको आप सील पे रगड़ लें तथा उस पेस्ट को आप बच्चे के तलवे तथा हाथ के हथेली पे लगा सकते हैं। इस प्रकार से यदि ध्यान देते हैं तो काफी हद तक ये उम्मीद है कि आपके बच्चे को जाड़े में सर्दी, जुकाम, बुखार, निमोनिया आदि जैसी बीमारी नहीं होगी। प्रिय दर्शकों, यदि आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।